सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पाठ परिचय। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला प्रारंभ में सायावाद के उन्नत कवि रहे, परंतु बाद में प्रगतिवादी एवं नई कविता के सर्जक बने। निराला जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी तथा प्रयोगधर्मी साहित्यकार थे। इनके काव्य में दार्शनिकता, विद्रोह और क्रांतिकारिता के साथ श्रृंगार की भी तरलता दिखाई देती हैं। प्रस्तुत पाठ में संकलित 5 कविताएं उनके विविधतापूर्ण भावबोध का प्रतिनिधित्व करती हैं। पहली कविता जूही की कली परिमल काव्य संग्रह से संकलित है। इसमें प्रकृति, पर्यवेक्षण और श्रृंगार का संयोग है। जूही की कली को नायिका और पवन को नायक रूप में प्रस्तुत किया गया है। बादल राग कविता में बादल को विप्लव का प्रतीक मानकर उससे समाज में बढ़ते अन्याय, शोषण और दमन का नाश करने का आह्वान किया गया है। वह तोड़ती पत्थर कविता में मजदूरीन के संघर्षशील जीवन को पूरी संवेदना के साथ प्रस्तुत किया गया है। जल्दी जल्दी पैर बढ़ाओ कविता में शोषित वर्ग का आह्वान कर उन्हें शीघ्र आगे बढ़कर अपने लक्ष्य तक पहुंचने का आग्रह किया गया है। कुकुरमुता कविता में कवि ने कुकुरमुता को सरवारा और गुलाब को पूंजी वर्ग का प्रतीक बनाकर कवि ने पूंजीपति वर्ग पर कुकुरमुता के माध्यम से करारा व्यंग्य किया है। कविता जूही की कली विजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी, सने स्वप्न मग्न अमल कोमल तनु तरुणी। जूही की कली दृगबंद किए शिथिल पत्रांक में, वासंती निशाती वीर विदुर प्रिया संग सोर। किसी दूर देश में था पवन जिसे कहते हैं मल्यानिल। प्रसंग प्रस्तुत अवतरण प्रसिद्ध सायावादी एवं रहस्यवादी कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य संकलन परिमल से संग्रहित कविता जूही की कली से लिया गया है। कवि यहाँ जूही की कली पर नायिका और पवन पर नायक का आरोप करके उनकी प्रेम गतिविधियों का वर्णन किया है। सुनसान वन की लता पर विवाहित युवती के समान युवती जूही की कली सो रही थी। वह प्यार के सपनों में डूबी हुई थी। उसका शरीर स्वस्थ और कोमल था। वह शरीर को ढीला करके अर्थात अलसाए हुए भाव में अपनी आंखें बंद किए हुए पत्तों की गोद में सो रही थी। उस समय वसंत ऋतु की रात थी। उस समय उस जूही की कली का पति किसी दूर देश में था। वह अपनी प्रिय पत्नी का साथ छोड़ने के कारण विरह में दुखी था। वह पवन मल्यानिल अर्थात चंदन के वृक्षों से भरे हुए मल्य पर्वत की ओर से चलने वाला था। आई याद बिछुड़न से मिलन की वह मधुर बात, आई याद चांदनी की धुली हुई आधी रात, आई याद कांता की कमनीय घात। फिर क्या पवन उपवन सरसरीत गहन गिरी कानन, कुंज लता पुंजों को पार कर पहुंचा जहाँ उसने की केली कली खिली साथ। यहाँ कवि ने कली और पवन का वर्णन पति तथा पत्नी के रूप में किया है। कली एकांत वन में पत्तों में छिपकर सोई थी और पवन प्रदेश में था। मल्य पवन को अपनी प्रिय जूही की कली के बिछुड़ने के कारण मिलन की वह मीठी बात याद आ गई। उसे साधने के कारण धुली हुई आधी रात की याद आई। उसे अपनी प्रिया के कांपते हुए सुंदर शरीर की याद आई। कहने का तात्पर्य यह है कि जब उन दोनों का पहली बार मिलन हुआ था तो आधी रात के समय चांदनी चारों ओर फैली हुई थी और उसकी प्रिया जूही का कोमल शरीर कांप रहा था। प्यारी पत्नी और उसके मिलन की रात की याद आते ही पवन लता समूहों की झाड़ियों को, शरद ऋतु के बगीचों को, सुनसान पर्वतों और घने वनों को पार करता हुआ वहां पहुंचा जहां उसने अपनी प्रिया जूही की कली के साथ केली की थी। सोती थी जाने कहो कैसे प्रिय आगमन वह, नायक ने सुमे कपोल डोल उठी वल्लरी की लड़ी जैसे हिंडोल। इस पर भी जागी नहीं सुख समा मांगी नहीं, निद्रालस बकीम विशाल नेत्र मूंदे रही। कीवा मतवाली थी यौवन की मदिरा पिए कौन कहे। इन पंक्तियों में उस समय का वर्णन किया गया है जब नायक पवन प्रथम मिलन की याद कर रहा दौड़ता हुआ आधी रात के समय अपनी प्रिया के पास पहुंचा। कवि कह रहा है कि जूही की कली उस समय सो रही थी। वह अपने प्रिय पति मल्यानिल के आने की बात कैसे जान सकती थी। नायक अर्थात पवन ने सोती हुई कली
के गाल सूंघ लिए। इससे बेल की लड़ी इस तरह कांपने लगी जिस तरह झूला हिलता है। इतने पर भी जूही की कली जगी नहीं। पीरिये के आने पर भी उठकर स्वागत न करने की अपनी भूल के लिए क्षमा नहीं मांगी। वह नींद में अलसाई हुई अपनी तिरछी कंटीली और बड़ी बड़ी आंखों को बंद किए रही। जूही की कली ने यहाँ तो नींद में बेसुध होने के कारण यह सब किया, अथवा वह यौवन रूपी मदिरा पान के कारण मतवाली हो रही थी। वह नींद का बहाना करके अपने प्रिय की छेड़छाड़ का सुख लेना चाहती थी। इस बात को कौन जान सकता है। विजन यानी सुनसान, सने स्वप्न मग्न यानी प्यार के सपनों में डूबी हुई, मल्यानील यानी मल्य पर्वत से आने वाला पवन, शीतिल यानी अलसाई हुई, पत्रांग यानी पत्तों की गोद में, वीर विद्युन यानी वीर के कारण दुखी, कांता यानी सुंदरी, कमनी ज्ञात यानी सुंदर शरीर, गहन यानी सुनसान या घना, केली यानी प्रेम कीड़ा।